सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल बायोस्क्रीन। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कुछ कॉमन डिजीज़ का पार्ट 2। आज हम लोग की डिजीज़ है पर्ट्यूजर या फिर वूपिंग कफ। ये क्या होता है यार? देखो, इस टाइप की डिजीज़ होती है, आप लोग इमेज से थोड़ा बहुत तो अंदाज़ा लगा ही सकते हो, और फिर अभी हम लोग डिटेलिंग में पढ़ते हैं। कॉजेज़ क्या होते हैं यार इसके? ये एक्यूट होती है, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शियस डिजीज़ होती है। एक्यूट का मतलब क्या होता है, इससे पहले वीडियो में मैं बता चुकी हूँ। जो कुछ दिनों के लिए, कुछ डेज़ के लिए रहे हमारे अंदर, कुछ डेज़ तक हमको हार्म करे, उसको बोलते हैं एक्यूट डिजीज़। मतलब जैसे कि फीवर आ रहा है किसी को, वायरल फीवर है, तो 3 से 4 दिन तक वो रहेगा ही रहेगा, ठीक है। तो वो क्या हो गया? एक्यूट हो गया, एक्यूट डिजीज़ है। एक्यूट कह सकते हो उसको आप लोग, ठीक है। और ये जो होती है इन्फेक्शियस डिजीज़, यानी कि इन्फेक्शन के थ्रू होती है, और जिसके थ्रू होती है उसका नाम है बैसिलस पर्ट्यूसिस। जिसके वजह से ये डिज़ीज़ होती है उसका नाम है बैसिलस पर्ट्यूसिस। ये नाम ज़रूर याद रखना। इन्वॉल्विंग ट्रैकिया, ब्रोंकाई एंड क्रिएटिंग इंटेंस कफ। ये क्या कहाँ पे अटैक करता है? ट्रैकिया पे और ब्रोंकाई पे। ट्रैकिया और ब्रोंकाई क्या होती है पता होना चाहिए आप लोगों को, ठीक है। और जो है इसमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा इंटेंस कफ हो जाता है, मतलब बहुत ज़्यादा कफिंग हो जाती है लोगों के, बहुत ज़्यादा, मतलब कह सकते हो यार, मतलब बलगम बहुत ज़्यादा बन जाता है, कह सकते हो, यू कैन से दिस, ठीक है। मेनली इन कोल्ड वेदर, जहाँ पे मौसम ठंडा रहता है, जो कोल्डर रीजन्स होते हैं वहाँ पे इसके केसेस ज़्यादा होते हैं, ज़्यादा देखने को मिलते हैं इसके केसेस इन जगहों पे। फिर सिम्टम्स क्या है? कफ फ्रीक्वेंटली, वैसे तो मतलब जैसे कि कभी कभी तो बीच बीच में, जैसे कि दिन में बीच बीच में कफ आता रहता है, लेकिन रात में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है जिनके ये वाली डिजीज़ होती है। इट सीवरली इंक्रीजेज एट नाइट, लिखा हुआ है। चाइल्ड फेस बिकम रेड, बच्चों के जब ये होती है तो बच्चों का मुंह पूरा लाल लाल हो जाता है, रेड हो जाता है। लिप्स जो होते हैं उनके ब्लू हो जाते हैं, नीले पड़ जाते हैं, और वीकनेस आती है। इसमें जो है इम्यूनाइजेशन में भी, इसमें भी वैक्सीन दी जाती है जिसका नाम है डीपीटी वैक्सीन। और किस में दी जाती है ये आपका Q&A है, मुझे बताना। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो डीपीटी वैक्सीन और किस में दी जाती है आपका आज का Q&A है, मुझे बताना। और डीपीटी जो है वैक्सीन इसमें दी जाती है और मंथली इंटरवल पे दी जाती है। फिर प्रिकॉशंस, जैसे कि हमने डिप्थीरिया में पढ़े थे वही सेम प्रिकॉशंस हैं। नहीं देखा है वो वीडियो तो जाके देखो। जो भी सीरीज़ में स्टार्ट करती हूँ वो डे 1 पार्ट 1 से देखा करो उसे, ठीक है। अब जैसे कि मैंने टॉक्सिकोलॉजी स्टार्ट की तो टॉक्सिकोलॉजी आप लोग पार्ट 1 से देखोगे। डिजीज़ करी है तो डिजीज़ पार्ट 1 से देखोगे, ये नहीं कि बीच से देखने लगो जो है, तो फिर मतलब कनेक्ट नहीं कर पाओगे यार। मुझे तो कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग को दिक्कतें आएंगी फिर बाद में, ठीक है। तो पर्ट्यूसर्स और वूपिंग कफ क्या होता है, कॉजेज़ क्या होते हैं, सिम्टम्स क्या होते हैं, इम्यूनाइजेशन क्या होता है, प्रिवेंशन क्या होता है, समझ में आ गया होगा होप्स आप सबको। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।